Aparna, I'll ask question from here. Just facing camera. You are really looking amazing, and I believe your brother is also looking amazing in the proper series we are having, Honey Trap. Actually, so many honeys we have seen. Yeah. I was inside and I was checking the screening. How's it been looking at your brother who has worked so hard to be here? First of all, I want to congratulate the entire team, and yeah, more than anything today I'm here for him. Thank you. I think he has always been there to support me, and now it's his time to rise and shine. Main bahut proud hu, bahut uska maine jitna bhi cuts dekhe hain, jitne bhi edits dekhe hain, I think he is really doing a good job. And yes, jitna maine trailer dekha, I think it's a very different, very exciting concept. And aajkal jis type of content in hai, I think it's very today's generation and everyone is looking fab. Abhi maine Sharad ka bhi thoda bits and pieces dekhe. I really liked his look. Akansha is looking so gorgeous. She's looking so hot. So yes, I want to wish the entire team. I know a lot of my friends are there in the series, and special I want to say to Anand, who has directed the series. I mean, he has really done a fabulous job. But kyunki main ek behan hu, to mera biasness rahegi. To pehle kya hota tha, pehle main aata tha inki series ke launch pe ya fir show ke launch pe, to main piche khada rehta inki photo. So it's a proud moment for me ki aaj ye mere sang meri series ke liye aayi hain actually na. Yeah, two ADs are rocking. How do you look at this thing that your brother is in a series who is having all the kisses out there? But I choose to not to do kiss on screen, of course, on screen hashtag. So मेरी वो मेरा आ ये पूछो actually तो मेरा decision था कि मतलब मैंने दी not at all but सारी दीदी के दोस्त है ना आप ऐसे kisses वाले सवाल पूछ के मुझे वैसे ही nervous कर दोगे क्योंकि मैं दीदी के सामने वैसे ही एकदम मेरे words हिल जाते हैं कि यार दीदी के सामने ऐसी बड़ी बड़ी वाली बातें नहीं हूँ. No, but actually when he told me about this entire series and he asked me, so I told him, yes, solely, you know, you are an actor and now you're going to get different roles. It should be your decision. ये किसी से manipulate नहीं होना चाहिए. If you feel comfortable and right about something, you should do it. But it was my decision कि मुझे नहीं करना ऐसा कुछ, क्योंकि मैंने इससे पहले जो show किया था उसमें मैं एक छोटे भाई का character play कर रहा था और वो ही मुझे अच्छा लगता है कि एक innocent. Maybe you are committed to someone else. No, ऐसा नहीं है actually. I have no idea. फिर आप वही सवाल पूछ रहे हैं जो मैं नहीं चाहता. I am the last person जिसको पता होगा, ये सारे secrets मुझसे ही रखे जाते हैं. मुझे actually बाहर से पूछना पड़ता है कि क्या चल रहा है. नहीं, but no, I think it's all about comfort zone. अभी छोटा है तो it's his first web series. You and I always tell him an actor should never say never. पता नहीं होता कब आपका mindset you know change हो जाए. So right now I'm really happy. देखो मैं रेडी हो रही हूँ ऑलरेडी. कल को यही वाले वीडियोस बाद में दिखाए जाएंगे ना. देखो पहले ऐसे बोलते थे अब ऐसे, तो मैं पहले ही सेफ हो रही हूँ. मैं तो कोशिश ही कर रहा हूँ कि somehow I grab a new show. मैं ऑडिशन दे रहा हूँ, बाकी मैं लुक फॉरवर्ड करता हूँ टीवी को ही, क्योंकि टीवी मेरे लिए हमेशा एक सॉफ्ट स्पॉट रहेगा. तो बाकी ठीक है, चल रही हैं चीज़ें. कुछ आएगा तो ऑफ कोर्स आप लोगों को तो पता ही चल जाएगा. नॉट टू डू एक्चुअली. धमाका, बस इस बार भी मैं धमाका करने वाली हूँ. मेरा शो है दृष्टि, वेयर आई एम प्लेइंग दृष्टि. और इससे ज़्यादा मैं अभी यू नो आज का दिन मैं स्पेशली अगम के लिए डेडिकेटेड है, तो मैं अपने शो के बारे में तो आपको इंस्टाग्राम से मेरे पता चल जाएगा. एंड ऑल्सो क्योंकि हमें आदत नहीं होती, सो व्हेन आई लाइक आई थिंक ही इज रियली लुकिंग फैब इन द पोस्टर. सो कीप सपोर्टिंग, प्लीज वॉच हिम. एंड यस, आई एम सुपर प्राउड ऑफ हिम. थैंक यू सो मच. Thank you.
जी मैंने थोड़ा सा देखा है एंड आई एम वेरी मच एक्साइटेड. मैंने देखा है हनी ट्रैप स्क्वाड, वेरी वेरी एक्साइटेड. हमेशा से मैं though I am an actor, but I'm definitely a fan of Sharad Malhotra. And of course, I've also seen Akanksha Puri, Karan, and Manu Punjabi. So yeah, jitna bhi maine dekha, it was like a roller coaster with a lot of romance and action and all of that. So it was great fun. But you have in your stomach of butterflies. Yeah. So actually, I just want to alter it a bit. After Control Room, I did a Tamil film with Vijay Antony, and वो भी हाल ही में ही release हुई है. So I'm enjoying the release. I'm enjoying the love जो fans मुझे दे रहे हैं अभी हाल फिलहाल में. So अभी तो वही चल रहा है. मैं यही कहना चाहती हूँ कि आई थिंक आई एम एब्सोल्युटली ब्लेस्ड, क्योंकि हर शो में ही मुझे दर्शकों ने काफ़ी प्यार दिया है. एंड अभी जो मैंने फिल्म भी की है तमिल पेची करना 2, उसमें भी आई गॉट अ लॉट ऑफ लव जो कि अभी भी मिल रहा है, और वो मिलता है थ्रू लॉट ऑफ गिफ्ट्स एंड यू नो मैसेजेस ऑन द सोशल प्लेटफॉर्म. सो आई एम रियली एंजॉइंग दैट. किसको प्यार नहीं पसंद है. एब्सोल्युटली ऑलरेडी किया है मैंने नच बलिए और काफ़ी इंजॉय किया था उस रियलिटी शो को. सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड फॉर मोर. आई एम इन टॉक्स, लेट्स सी. OTT तो हो गया, अभी TV पे आना है नहीं आना है इट्स सरप्राइज. TV में हाँ डेफिनेटली. OTT भी उतना ही प्रिय है मुझे, बट अगर TV में भी आने का अगर मौका मिलता है तो नथिंग लाइक इट. थैंक यू सो मच. How are you? Good. मुझे काफ़ी अच्छा लगा. इनफैक्ट मैं यहाँ हुई अपनी दोस्त को सपोर्ट करने. लाइक आई टोल्ड हर, आई गॉट योर बैक इन द शो एंड आउटसाइड द शो ऑल्सो. सो आई एम जेन्युइनली हियर टू सपोर्ट हर. मैंने पर्सनली 3 एपिसोड्स देखे हम लोगों ने. इट्स अ पावर पैक परफॉर्मेंस बाय हर. आई पर्सनली फेल्ट काफ़ी कुछ यू नो ड्रामा भी है, सस्पेंस भी है कि नेक्स्ट क्या होने वाला है क्या नहीं. सो बिल्टअप है स्टोरी में विच आई पर्सनली लव. सारी तो मैंने एपिसोड्स नहीं देखे, बट घर जाके डेफिनेटली यू नो वो क्यूरियोसिटी है कि अगले एपिसोड में क्या होने वाला है. सो एक कहानी के लिए वो बिल्टअप होना बहुत ज़रूरी है. सो दिस इज़ अ ग्रेट स्टोरी लाइन विच इज़ डन बाई संतोष गुप्ता जी, Sky 247, एंड डेफिनेटली आई एम हियर टू सपोर्ट आकांक्षा. राइट, आई थिंक शी स्किल्ड इट. मैं उनके बाजू में अभी बैठी थी, आई वाज टेलिंग हर एवरी नाउ एंड देन दैट यू रियली किल्ड इट. शी इज लुकिंग स्टनिंग इन द शो. हर परफॉर्मेंस इज ऑल्सो अमेजिंग. मैंने नेक्स्ट एपिसोड का थोड़ा ट्रेलर देखा जिसमें उन्होंने थोड़ा एक्शन भी किया है. आई थिंक दैट्स अमेजिंग एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू वॉच द होल सीरीज फॉर हर. ये बिग बॉस के तुम लोग के चर्चे खत्म नहीं हो रहे हैं ना. बिल्कुल काफी हो. जिया ने क्या किया है, डिटर्जेंट मिला के. हाँ, आपको लगता है मुझे पर्सनली वो चीज़ सही नहीं लगी. ठीक है, आपको अगर प्रैंक करना है ठीक है, आप उसमें कुछ एडिबल मिला सकते थे, या आप नमक डाल दो या कुछ भी डाल दो. डिटर्जेंट मुझे ऐसा लगता है कि वो केमिकल्स होते हैं उसमें, वो किसी के भी
जान तो पता नहीं जान का, बट डेफिनेटली दिस इज समथिंग विच इज नॉट राइट. एंड उस सिचुएशन में जब यू नो यू हैव टू मेक श्योर कि आप फिट हो उस घर में इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मिंग टास्क एंड एवरीथिंग, तो जब हेल्थ पे आती है तो आप कुछ नहीं कर पाते हैं. सो डेफिनेटली वो चीज़ मुझे सही नहीं लगी. मैंने इसके बारे में ट्वीट भी किया था दैट पर्सनली मुझे ये सही नहीं लगा व्हाट शी हैड पुट डिटर्जेंट बिकॉज इट हैज कैप्ट. ये जोड़ी थोड़ी ऑफ नहीं लग रही है आप लोगों को बेबिका और एल्विश की? मुझे तो लग रही है पर्सनली. मुझे लगता है ये मेल नहीं, ये खेल है. हनी ट्रैप में तीन लड़कियों में तो मुझे ढूंढ रहे थे. जब ये शायद शूटिंग चल रही होगी मैं कुछ और कर रही होंगी. मैं रूहानियत कर रही थी ना तब, इसीलिए तो हनी ट्रैप नहीं कर पाई. आदि जी आदि जी ऑल राइट. ये कर रही है हनी ट्रैप, हम कर रहे हैं हनी ट्रैप, हम सब हनी ट्रैप कर रहे हैं. सो शी इज पिंक जोआना, आई एम पिंक बेबो. एंड हम लोगों को तो बहुत अच्छा लग रहा है. बाकी ऑडियंस जो देखेंगी वो हम लोग को कैसा प्यार देते हैं, हम लोग को वो देखना है कि हाउ इज ऑडियंस रिस्पॉन्सिंग टू अस. आई थिंक बहुत ही अच्छा लुक आया है निकल yes, का yes. और हमने जिस जिस सिचुएशंस में शूट करे हैं हमें भी इतना एक्सपेक्टेड नहीं था कि इतना अच्छा लुक आएगा. एंड अभी बहुत सारा सस्पेंस एंड थ्रिलर बाकी, वो आप लोग जब देखेंगे तो आप लोग को तब समझ में आएगा. जी आप पूछो जल्दी जल्दी. सो फॉर अस इट वाज वेरी अनएक्सपेक्टेड गाइस. कुछ जोर से बोलेगा, यू कैन टू से समथिंग. So the experience was very good. We love working with Pinaka. It was of course very very challenging because isme action tha aur bhi bahut sare elements hain show mein. And you know we were very randomly selected. And the script was so random, came random to us. And especially jo hum log real life mein hai wohi hum logo ne real life mein bhi play kiya. Like my I am in real life very bubbly and cute, to mere ko show ka naam bhi Bebo Kapoor hi mila hai. अरे आजा आजा. डेफिनेटली यार, मतलब इट फील्स गुड बिकॉज आई थिंक बहुत लोगों की मेहनत गई है. एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली दिस मैन आउट हियर इन द ब्लैक शर्ट, संतोष गुप्ता जी,
एक विजन के साथ आए थे, आस्ते आस्ते टीम बनी, फिर आकांक्षा जी आई, फिर आई थिंक बाकी सब ऑल दीस बॉयज गर्ल्स एंड सब. उसके बाद आई थिंक एवरीथिंग जस्ट फेल इनटू प्लेस. शूट कितने दिन में हुई आपकी? सो हम मैंने बताया कि हम लोग ब्रेक एंड ब्रेक पे शूट कर रहे थे, और इस वक्त की बात की जब हम SIPL कर रहे थे, ये SIPL पे गोवा में एज एन गेस्ट मेरे साथ थे जी, और मैंने उनको वहाँ सुनाया कि जरत भाई एक डेढ़ एपिसोड ऐसा है जहाँ पे आई नीड यू, ही सेड मुझे सुनवा दो और मैं कर रहा हूँ. That the support would I get it like then and there only. Yes. So the fifth episode है पूरा वो दुबई में शूट हुआ है, और बाकी आपने तो देखे अली कुली मजला के सीन. So अगम के सारे सीन दुबई में रूमर के साथ वो एपिसोड है जहाँ हमने बताया कि आकांक्षा वहाँ से लापता थी. वहाँ अंजी पांडे हैं, रूमा एंड अंजी पांडे. रूमा एंड अंजी पांडे नगर के साथ शूट किया दुबई वाला एपिसोड, और आकांक्षा यहाँ से पूरे फिफ्थ एपिसोड में. I'm very happy. Yaar, bahut acha response already mil raha hai. People love the look, people love the performance, and action, romance, thrill, sab kuch hai. So I am very happy with Honey Squad. I think लोग बहुत प्यार कर रहे हैं मुझे और शरद को. बारिशों में तो हम लोग रोमांस कर रहे थे, यहाँ पे रोमांस नहीं कर रहे हैं, बट यहाँ पे एक्शन कर रहे हैं. और अभी आगे आप देखो कि दूसरे एपिसोड में हम लोग का एक्शन सीन्स बहुत अच्छे हैं, एंड आई एम वेरी हैप्पी कि शरद मेरे दोस्त आ रहे हैं, आगे भी इनके साथ फिर से काम करेंगे. सी बस ये है, जवाब हमेशा आपका आपके काम से होना चाहिए, और मैं इसी में बिलीव करती हूँ. आते ही पहले सॉन्ग था, फिर ये है, अभी आगे भी और चीजें हैं, तो मेरा काम मेरे लिए बोलता है, मुझे नहीं बोलने की जरूरत है. चलिए, थैंक यू गाइस, थैंक यू, प्लीज वॉच हनी ट्रैप स्क्वाड, प्लीज प्लीज गाइस हनी ट्रैप स्क्वाड को देखें ओल्ट पे, एंड बहुत दिल से बनाई है, सबकी मेहनत है, बहुत प्यारे मेरे पोस्टर्स हैं सब लोग साथ में, सो प्लीज गो वॉच इट, एंड थैंक यू फॉर लविंग एंड गेट ट्रैप्ड, या इसमें ट्रैप हो जाएंगे. चलिए केक कटिंग के लिए जॉइन अस फॉर केक कटिंग, सी यू. प्रशांत लेके आएंगे, चलिए मैं हाथ पे पकड़ लेती हूँ, मैं पकड़ लेती हूँ ऐसे. Thank you. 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 Thank
यही है, भाई आओ, देवांशी, मेरी दादी